نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے حکیم الامت مجدد الملت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے مباحث کا سلسلہ چل رہا ہے. تعامیم التعلیم کے نام سے حضرت کا یہ بات چل رہا ہے جس میں عورتوں کی تعلیم پر بات چل رہی تھی. فرمایا کہ عورتوں کی میں تعلیم کے خلاف تو نہیں ہوں, لیکن انہیں جغرافیہ پڑھانا, تاریخ پڑھانا, یہ ان کے کس کام کا ہے؟ اور فرمایا کہ اگر انہیں تعلیم دینی ہے تو انہیں دینی تعلیم دی جائے, کیونکہ اللہ نے قرآن میں جو ان کی صفت بیان کی ہے وہ غافلات بیان کی ہے. تو اس پر بات چل رہی تھی. فرمایا کہ پس عورتوں کو اگر تعلیم دی جائے تو سب سے پہلے ناولوں اور خراب قصوں کا داخلہ اپنے گھر میں بند کر دو. اور آج کے زمانے میں ٹیلی ویژن اور ڈرامے اور فلمیں اس نے تباہی پھیلائی ہے. ان ناولوں کی بدولت شریف گھرانوں میں بڑے بڑے قصے ہو چکے. دوسرے عورتوں کو لکھنا مت سکھاؤ, اور اگر بقدر ضرورت سکھاؤ تو اس کا بہت اہتمام رکھو کہ وہ نامحرموں کے نام خط نہ لکھیں. بعض عورتیں اپنے بہنوئی اور اپنے چچا زاد بھائی اور مامو زاد بھائی کے نام خطوط روانہ کرتی ہیں, اس کی پوری بندش کرنی چاہیے. اور بعضی عورتیں محلے والیوں کے خطوط لکھ دیا کرتی ہیں, اس سے بعض دفعہ مرد کو لکھنے والی سے تعلق ہو جاتا ہے جس سے بہت فتنہ پھیلتا ہے. اس لیے عورتوں کو خوب تاکید کر دو کہ محلے بھر کے خطوط نہ لکھا کرے, اور اس کا اہتمام کرو کہ اپنے محارم کے نام بھی خطوط لکھیں تو کارڈ اور لفافے پر اپنے ہاتھ سے پتہ نہ لکھیں, ایڈریس اپنے ہاتھ سے نہ لکھیں, بلکہ پتہ اپنے گھر کے مردوں سے لکھوانا چاہیے. اس لیے بھی کہ عورت کی تحریر کا بھی پردہ ہے. ایک جگہ ایک ایسا قصہ پیش آیا کہ ایک عورت نے پتہ اپنے ہاتھ سے لکھا, وہ خراب ہو گیا تو لفافے کو دھو دیا, جس سے مہر مشتبہ ہو گئی اور ڈاک خانے والوں نے اس پر مقدمہ قائم کر دیا. اس وقت بڑی دقت پیش آئی کہ پردہ نشین عورت کو عدالت میں کھینچنا پڑے گا. آخر اس کے ایک عزیز نے اپنے اوپر بات لی اور عدالت میں کہا کہ یہ خط میں نے بھیجا تھا اور پتہ میں نے لکھا تھا. اس نے خیال کیا کہ اگر مقدمہ قائم ہو تو میرے اوپر قائم ہو, میں قید بھگت لوں گا, مگر پردہ نشین عورت کی تو بے عزتی نہ ہو. اس لیے میں اس کو ضروری سمجھتا ہوں کہ عورتیں اپنے ہاتھ سے ہرگز پتہ نہ لکھیں. تو اگر کسی کو عورتوں کی تعلیم کا بہت ہی شوق ہو تو اس کو ان باتوں کا خیال رکھنا چاہیے. غرض چونکہ عورتوں کی معلومات عموماً وسیع نہیں ہوتی, اس لیے ان کا تخیل صحیح اور کامل ہوتا ہے. یعنی سحر پہ بات چل رہی تھی کہ عورتوں کے ذریعے جو جادو کرایا جاتا ہے تو اس کا اثر اس لیے زیادہ ہوتا ہے کہ ان کے اندر ذہن میں انتشار زیادہ نہیں ہوتا اور ان کے اندر عقل زیادہ نہیں ہوتی, اس لیے یکسوئی زیادہ ہوتی ہے. تو اس لیے ان کا تخیل صحیح اور کامل ہوتا ہے, اور سحر کا مدار تخیل ہی پر ہے. اس لیے عورتوں کا سحر زیادہ قوی ہوتا ہے, ان کی توجہ زیادہ کام کرتی ہے. اس لیے ون نفاسات فی العقد, یعنی بالخصوص گنڈے کے گرہوں پر پڑھ پڑھ کر پھونکنے والوں کے شر سے اس میں عورتوں کی تخصیص کی گئی. تو یہود سحر حرام میں بہت مبتلا تھے, ان کی عورتیں بھی سحر جانتی تھیں. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر لبید کی بیٹیوں نے سحر کیا تھا. ایک یہودی تھا لبید. جہلا یہود تو سحر میں مبتلا تھے ہی,
मगर उलमा ने बजाय इसके कि उसको हराम और कुफर कहते और अवाम को इससे मना करते, उल्टा इसको हारूत और मारूत का इल्म बताकर एक आसमानी इल्म उसे बना दिया। यानी यहूद के उलमा ने कहा ये तो आसमानी इल्म है। ये कायदा है कि जब आलिम बिगड़ता है तो बहुत दूर तक जाता है। एक आम आदमी बिगड़े उसका इतना नुकसान नहीं होता, और आलिम बिगड़ जाए उसका फसाद बहुत दूर तक जाता है। जब आलिम बिगड़ता है तो बहुत दूर तक जाता है। आलिम हर चीज को खुदा और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचा कर रहता है। चुनांचे अब भी लोग कहते हैं कि दीन तो उलमा के हाथ में है, जिस तरफ चाहे मोड़ दें, जिस चीज को चाहे हराम कर दें और जिस चीज को चाहे हलाल, गोया उनके कब्जे की बात है। मैं कहता हूं कि अवाम अगर ऐसा कहें तो उनका कुछ कसूर नहीं। वाकई बाज अहले इल्म ऐसा ही करते हैं, तो यहूद के उलमा की भी यही हालत थी कि उन्होंने सहर को हारूत और मारूत का इल्म बताया। और उसके मुतालिक एक अजीब किस्सा जोहरा का उन्होंने घड़ लिया था। ऐसा मालूम होता है कि यहूद अजाइब परस्त थे, लोगों को हैरत में डालने के लिए नए नए अंदाज से किस्से घड़ते थे ताकि जरा मजलिस में रंग आ जाए। चुनाचे आजकल यही मजाक हमारे वाइजीन का है। ये लोग ऐसा गजब करते हैं कि वास का रंग जमाने के लिए बहुत ही बईद अज अकल हिकायात बयान करते हैं, अकल में ना आने वाली। चूंकि अवाम आजकल अजाइब परस्त ज्यादा हैं, इसलिए ऐसे वाजों को पसंद करते हैं। बाज लोग कहा करते हैं कि साहब वाज में नई नई बातें होनी चाहिए जो कभी सुनी भी ना हो, पुरानी बातों को दोहराने से लुत्फ नहीं आता। मैं कहता हूं कि बिल्कुल गलत है, लुत्फ पुरानी ही बातों में है, चाहे उनको कितनी ही बार बयान किया जाए, मगर इसका लुत्फ अहले सलामत ही को हासिल होता है जो तहकीक हक के तालिब हैं और अजाइब परस्त नहीं हैं। और जिनकी फितरत सलीमा नहीं उनको तो तिलसम होश रुबा में लुत्फ आएगा, पुरानी बातों में क्या लुत्फ आएगा। देखिए कुरान का तर्ज यही है कि उसमें बाज मजामीन को बार बार बयान किया गया, तकरार है मजामीन। मूसा अलैहि सलाम का किस्सा कुरान में मुतअद्दद जगह मजकूर हुआ, मगर हर जगह नए अंदाज और नए तर्ज से बयान हुआ। तो यही तरीका वाज का होना चाहिए कि वही पुरानी बातें मुख्तलिफ तर्ज से बयान की जाएं, मौके के मुनासिब मजामीन जिक्र किए जाएं। इन पुरानी बातों में वो लुत्फ है, जैसे कहा गया हर चंद पीर व खस्ता हो बस नातवां शुदम, हर गहे नजर बरुए तू करदम जवां शुदम। कि अगरचे मैं बूढ़ा और कमजोर और नातवां हो गया हूं, लेकिन तेरी सूरत देखते ही जवान हो जाता हूं। इनसे दिल में नूर और ताजगी पैदा होती है पुरानी बातों से, और इन नई हिकायात से जुल्मत बढ़ती है। वास तो वही है जिसमें बिदअत ना हो, और ये नई बातें तो बिदअत हैं। चुनाचे हलाल रोजी तलब करने के मुतालिक वाइजीन का एक किस्सा वाइजीन एक किस्सा बयान करते हैं कि एक शख्स को हलाल की तलब थी। लोगों ने उससे कहा कि आजकल हलाल रोजी एक शख्स के पास है जो बसरा में रहता है, उसके सिवा हलाल रोजी यकीनी तौर पर किसी के पास नहीं। चुनाचे वो बसरा पहुंचा और उन बुजुर्ग से मिला और उनसे अपना किस्सा बयान किया कि मैं हलाल की तलब में आपके पास आया हूं, मैंने सुना है कि आपकी रोजी बिल्कुल हलाल है जिसमें कोई शुबा नहीं। वो बुजुर्ग ये सुनकर रोने लगे और कहा कि अब तक तो मेरी रोजी बिला शुबा हलाल थी, लेकिन अब नहीं रही, क्योंकि मेरे बैल एक शख्स के खेत में घुस गए थे और उसके खेत की मिट्टी उनके पैरों को लग गई और वो मिट्टी मेरे खेत में मिल गई, अब मुझे शुबा पैदा हो गया। सो ये हिकायत कवायद शरिया के बिल्कुल ही खिलाफ है, क्योंकि जितनी मिट्टी बैलों के पैरों को लगी होगी वो कोई मतकूम चीज नहीं कि जिससे शुबा पैदा हो सके। ये महज गुलूफ दीन है। फुकहा ने लिखा है कि अगर कोई शख्स एक दाना गेहूं की तारीफ करे, यानी लोगों से पूछता फिरे कि ये दाना किसका, तो हाकिम वक्त को चाहिए कि उसको सजा दे, ताजीर दे।
क्योंकि एक दाना मखदूम नहीं है, कोई इतनी कीमती चीज नहीं है जिसकी तारीफ की जाए। तो ये शख्स हुदूद शरईयत से तजावुज करता है, गरज ये हिकायत सरासर खिलाफ शरीयत है, मगर वाइजीन इसको बड़े जोर शोर से बयान करते हैं और सुनने वाले भी इस पर सुबहान अल्लाह कहते हैं और वज्द करते हैं, मगर इन हिकायात का नतीजा ये होता है कि लोग समझ लेते हैं कि हलाल रोजी बहुत दुश्वार है जो हमको नसीब नहीं हो सकती, इसलिए वो तलब हलाल से हिम्मत हार देते हैं, फिर वो हलाल हराम की परवाह नहीं करते। हजरत मौलाना शाह फजलुर रहमान साहब गंजी मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह के खादिम थे, मौलाना उनके लिए कोई खाना भेज देते तो उन्होंने एक बार अर्ज किया कि हजरत आप तहकीक भी कर लेते हैं कि हलाल है या हराम। शाह साहब ने फरमाया कि अरे भूखो मर जाएगा, अरे भूखो मर जाएगा, बड़ा हलाल खाने वाला आया, जा खा लिया कर, जब हमें एक मुसलमान ने हदिया दिया और हमको उसकी आमदनी का हाल मालूम नहीं तो मुसलमान पर हमको इस बदगुमानी की क्या जरूरत है कि उसकी आमदनी हराम होगी। डांट दिया। गंगो में हजरत मौलाना गंगोई रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ एक शाह साहब मेहमान हुए जो हलाल रोजी खाने का दावा करते थे और बहुत तफ्तीश करते थे। हजरत के यहाँ से उनके लिए खाना आया तो वापस कर दिया और कहा कि मैं खालिस हलाल खाता हूँ, मुश्तबा माल नहीं खाता और मुझको मालूम नहीं कि ये खाना कैसा। ये कहकर वो अपने दिल में इसके मुंतजिर हुए होंगे कि हजरत रहमतुल्लाह अलैह खुद आकर इस खाने की हकीकत बयान करेंगे कि ये खाना इस किस्म की आमदनी से तैयार हुआ है जिसमें कोई शुबा नहीं, तब खाऊंगा। मगर हजरत रहमतुल्लाह अलैह ऐसे रोग नहीं पालते थे, हजरत गंगोई ऐसे रोग नहीं पालते थे। जब खाना वापस हो गया तो आपने फरमाया कि खाना तो घर में रख लिया जाए और इन शाह साहब से कह दिया जाए कि खानकाह में जो गुल्लर खड़ा है उसके फल बिल्कुल हलाल है, जिसमें कोई शुबा नहीं, बस गुल्लर तोड़े और खाए। खूब इलाज किया। अगर वो शख्स सच्चा तालिब हलाल होता तो ऐसा ही करता, मगर उसने तो महज तंग करना और अपना नाम करना मकसूद था कि मेरा तकवा कितना है। चुनाचे जाहिलों को बहुत तंग किया करता था और वो उसकी खुशामदें करते थे कि शाह साहब खा लो, शाह साहब खा लो, और तलाश कर करके उसके लिए हलाल खाना लाया करते थे। मगर हजरत के यहाँ जब साफ जवाब मिल गया तो आप बहुत खफा हुए और दूसरे ही वक्त वहां से चल दिए। तो साहिबो, ये तकवा नहीं बल्कि तकवा का हैजा है, तकवा का हैजा है। शरीयत ने इस कदर गुलू से मना किया है, इस कदर गुलू, ये गुलू फिर दीन है, इस कदर गुलू से मना किया है, मगर इसका मतलब ये नहीं है कि वो दरदा हो जाओ कि हलाल और हराम की कुछ परवाह ना करो। बल्कि शरीयत का हुक्म ये है कि जब तुमको बिदू तजस्सुस के मालूम हो जाए कि फलां शख्स के यहाँ बिल्कुल हराम आमदनी है तो उसके घर का खाना मत खाओ, और अगर ये मालूम हो कि उसकी कुछ आमदनी हराम है कुछ हलाल है तो उसके घर का खाना मुश्तबा है, जो फतवे के एतबार से खाना जायज़ है मगर एहतियात करना तकवा है, अगर खा लिया तो जायज है। और अगर किसी का कुछ भी हाल मालूम ना हो, हलाल है या हराम है कुछ भी मालूम नहीं, तो तुमको ये बदगुमानी की कुछ जरूरत नहीं, उसको हलाल ही समझो। मगर आजकल आवाम की नजरें उस शख्स की बहुत वक़्त, उस शख्स की आवाम की नजर में बहुत वक़्त होती है जो शरीयत में गुलू करे, और राज इसका यह है कि ये गुलू फिद्दीन से इम्तियाजी शान पैदा होती है, लोगों में मशहूरी होती है, शोहरत, और अगर एतदाल से काम लिया जाए तो इससे कुछ इम्तियाज नहीं होता, शोहरत उसी काम से होती है जो नया हो। गढ़ी में एक शाह साहब आए, गढ़ी एक छोटा सा कस्बा थाना भवन के पास, उनकी आदत थी कि जब कोई उनकी दावत करता तो पहले आप मुराकबा करते, कभी तो मुराकबा करके कह देते कि तेरे यहाँ आमदनी हलाल नहीं इसलिए दावत कबूल नहीं करता, और कभी कह देते कि हाँ तेरी आमदनी हलाल है तेरी दावत मंजूर है। लोगों में बड़ी शोहरत हुई कि वाकई शाह साहब बड़े बुजुर्ग हैं,
हराम आमदनी कभी खाते ही नहीं और मुराकबा करके मालूम कर लेते हैं कि आमदनी कैसी है। मगर चंद लोग होशियार भी थे, उन्होंने कहा कि शाह साहब का के मुराकबे का इम्तिहान करना चाहिए, क्योंकि ये भी मुमकिन है कि वो महज जाहिरी आसार से समझ लेते हों कि ये शख्स अमीर है और अमीरों के यहाँ ऐसी ही गड़बड़ आमदनी होती है, और फलां शख्स मजदूर खस्ता हाल है और गरीबों के यहाँ अक्सर मजदूरी की आमदनी होती है, जिसमें शुबा कम होता है, इसलिए इनका इम्तिहान करना चाहिए। चुनाचे वो लोग एक कस्बी के यहाँ गए, तवाइफ के यहाँ, कस्बी के, कि तेरे पास कोई ताज़ा आमदनी का रुपया हो तो ज़रा एक दो रोज़ के वास्ते दे दे। अगर तेरे पास कोई ताज़ा उसकी आमदनी कौन सी होगी, तो तेरे पास अगर ताज़ा आमदनी का रुपया हो तो ज़रा एक दो रोज़ के वास्ते हमें दे दे, ताकि चुनाचे उसने ताज़ा आमदनी का एक रुपया दे दिया। वो रुपया इन लोगों ने एक मजदूर गरीब आदमी को दिया, इस रुपये से तू शाह साहब की दावत कर। चुनाचे वो गया और शाह साहब से अर्ज किया कि हुजूर, आज मेरे यहाँ दावत कबूल कर लीजिए। शाह साहब ने हस्बे मामूल मुराकबा किया और सर उठाकर कहा, सुभान अल्लाह, तुम्हारी आमदनी में बड़ा नूर है, बिल्कुल हलाल है, तुम्हारी दावत मंजूर है। लोग समझ गए कि शाह साहब का मुराकबा महज ढोंगी है। जब वो उसके घर पर गए और खाना खा चुके तो उन लोगों ने कहा कि शाह साहब, जरा फिर मुराकबा कर लीजिए, आपने जो खाना खाया है वो हराम है या हलाल। आपने फिर मुराकबा किया और कहा कि माशाल्लाह माशाल्लाह, इस खाने में बहुत ही अनवार, जिससे दिल मुनव्वर हो गया। लोगों ने जूता निकालकर शाह साहब की खूब मरम्मत की और कहा कि झूठे मक्कार, बस तेरे मुराकबे का हाल मालूम हो गया, तो मखलूक को धोखा देता और परेशान करता है। ये खाना जो तूने खाया है एक कस्बी की आमदनी से तैयार हुआ है, जिसमें तुझे अनवार नजर आते हैं। वाकई खूब इम्तिहान किया, मगर ऐसे इम्तिहान करने वाले बहुत ही कम होते हैं, अक्सर तो इन मक्कारों के धोखे ही में आ जाते हैं। इसीलिए मुहक्किकीन ने कहा है कि अवाम की मदाहो सना से किसी का मोतकिद ना होना चाहिए, कि लोग जिसकी तारीफ कर रहे हो, बड़ा बुजुर्ग है, बड़ा अल्लाह वाला है, बड़ा साहिब कश्फ है, अवाम की तारीफ से मुतासिर नहीं होना चाहिए। ये लोग हर एक के मोतकिद हो जाते हैं और खुद मशाइख को भी अवाम की तारीफ से अपना मोतकिद ना होना चाहिए, कि वो मशाइख भी, कि जब लोग तारीफ कर रहे हैं तो कोई हमारे अंदर कमाल होगा, तो उनको अपना मोतकिद ना होना चाहिए। जब तक कोई साहिब नजर शहादत ना दे कि तुम्हारी हालत अच्छी है। साहिब कहते हैं बनुमाए बसाहिब नजर गौहर खुदरा, ईसा नतवाने गश्त बतारीफ खरे चंद, अपने जौहर साहिब नजर को दिखलाओ, ईसा चंद अहमकों की तस्दीक करने से ईसा नहीं होते हैं। आजकल हमारी ये हालत है कि जहां चंद लोगों ने हाथ पैर चूमने शुरू कर दिए तो हम खुद अपने मोतकिद हो जाते हैं कि वाकई मैं कुछ तो हूं जो ये लोग मेरे हाथ पैर चूमते हैं। अवाम के एतकाद की भी एक ही रही, उनके एतकाद की तो ये हालत है कि गंगोह में एक वाइज आया जिसका शीन काफ भी दुरुस्त न था, जहन्नुम को जहन्नुम कहता था, जहन्नुम को जहन्नुम कहता था, मगर अवाम के एतकाद की यह हालत थी कि बाज़ लोग यूं कहते थे कि ये शख्स बहुत बड़ा आलिम है, मौलवी रशीद को 12 बरस पढ़ा दे। अब कहाँ हजरत गंगोई, कहाँ वो जाए। वाकई सच कहा कि मौलाना को तो 12 बरस के बाद भी ये लुगात मालूम ना होते कि वो जहन्नुम को जहन्नुम कहते। बस अवाम की तो ये हालत है कि जो शख्स वाही तबाही किस्से बयान करता हो उसके मोतकिद हो जाते हैं, चाहे उसे खाक भी ना आता हो। कानपुर में एक वाइज आए, मिंबर पर बैठे और उन्होंने ये दावा किया कि आज मैं ऐसी बात कहूंगा जो किसी ने ना कही होगी, वो ये कि खुदा आलिमुल गैब नहीं है। इस पर चारों तरफ से लोग लाहौल पढ़ने लगे। उसके बाद थोड़ी देर खामोश रहकर आपने ये कहा कि साहिबो,
ये बात सुनकर आपने मुझे अपने दिल में काफिर और जिंदीक कहा होगा, मगर इसकी हकीकत समझने के बाद आप कहेंगे कि मेरी बात सच्ची है। बात यह है कि गैब कहते हैं पोशीदा को, और खुदा ताला से कोई चीज मख्फी नहीं, तो खुदा ताला आलिमुल गैब क्यों कर हो सकते हैं? उनको तो जिस चीज का भी इल्म है वो उनके सामने है। आपने ये नुक्ता बयान किया और अपने दिल में बड़े खुश हुए कि मेरी बात पक्की सच्ची हो गई, मगर ये न समझे कि इससे कुरान के एक लफ्ज को उसने बेकार और लग्व बना दिया। जब कुरान में खुदा ताला की सिफत आलिमुल गैब मौजूद है और वो इससे इनकार कर रहा है, तो इसका इनकार करना क्यों कर जायज होगा? उसे तो ये कहना चाहिए था कि खुदा ताला की सिफत जो आलिमुल गैब है वो मखलूक के एतबार से है कि जो चीजें मखलूक से गायब हैं खुदा ताला को उनका भी इल्म है, और जाते खुदावंदी के एतबार से, अपनी जात के एतबार से, अल्लाह की जात के एतबार से, जाते खुदावंदी के एतबार से इल्म की एक ही किस्म है, यानी इल्म हुजूरी। गरज आजकल वाइजीन का मजाक वही है जो यहूद का मजाक था, कि ऐसी बातें बयान करते हैं जो अवाम को हैरत में डाल दें। इसी तरह आजकल के वाइजीन शहादत नामा खूब पढ़ते हैं ताकि लोग रोएं, और इसकी परवाह नहीं करते कि रिवायात सही हों या गलत, बस जो जी में आया बयान कर दिया, क्योंकि उनका मकसूद तो महज रुलाना है। एक शख्स ने कुल हुवल्लाह की तफसीर में शहादत नामा बयान किया। अब आपको हैरत हुई होगी कि कुल हुवल्लाह की तफसीर में शहादत नामे का क्या जोड़ था। सुनिए, उन हजरत ने इस तरह से जोड़ लगाया था कि ये जो सूरत है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई थी, जिनके नवासे मैदान करबला में उम्मत ही के हाथों शहीद हुए थे। बस फिर सारा किस्सा बयान कर दिया। इस पर बाज़े लोग हंसने लगे, सुनने वाले कहने लगे कि वाह वाह क्या रब्त है। मैं कहता हूं कि रब्त नहीं बल्कि खप्त है, रब्त नहीं बल्कि खप्त है, जिसकी वजह ये सारी तकरीर काबिले जब्त है। रब्त, खप्त और जब्त, हजरत के अल्फाज ही बड़े नफे थे। मैं कहता हूं कि रब्त नहीं बल्कि खप्त है, जिसकी वजह से ये सारी तकरीर काबिले जब्त है, मगर जब्त के माना वो नहीं जो कलम बंद किए जाएं, बल्कि मशहूर माना मुराद है, यानी इस काबिल है कि इसको रद्दी में डाल दिया जाए, अशाअत बंद की जाए। भला अगर इसका नाम रब्त है तो एक कुल हुवल्लाह क्या हर सूरत की तफसीर में तुम शहादत नामे को बल्कि हजारों वाकयात को ठोंस सकते हो? बस ऐसा मालूम होता है कि यहूद का भी यही मजाक था जो आजकल इन वाइजों का है, इसलिए इन्होंने अवाम को खुश करने के लिए अजीब अजीब किस्से घर लिए थे। चुनाचे उन्हीं में से हारूत और मारूत और जोहरा का किस्सा भी है, जिसको आजकल भी बहुत लोग सही समझते हैं, क्योंकि बाद मुफस्सिरीन ने यह गजब किया कि इस किस्म के किस्सों किस्से को तफसीरों में ठोंस दिया, मगर मुहद्दिसीन नक्काद ने इसको मौजू कहा है, घड़ा हुआ। वो किस्सा इस तरह बयान किया जाता है कि एक जमाने में बनी आदम के अंदर मासी की कसरत हुई, तो फरिश्तों ने तान किया कि यही वो लोग हैं जिनको खलीफतुल्लाह बनाए गए हैं, कि गुनाह कर करके खुदा ताला को नाराज करते हैं, और हम खुदा की नाफरमानी कभी नहीं करते, हमेशा उसकी इताअत ही करते हैं। हक तआला ने फरमाया कि इंसान में जो शहवत का मादा रखा गया है, अगर वो तुम्हारे अंदर पैदा कर दिया जाए तो तुम भी गुनाह करने लगो। फरिश्तों ने कहा कि हम हरगिज गुनाह न करेंगे, बल्कि उस वक्त भी हम इताअत ही करेंगे। हक तआला ने फरमाया कि अच्छा, तुम अपने में से दो फरिश्तों को मुंतखब करो जो सबसे ज्यादा इबादत गुजार हों। चुनाचे हारूत और मारूत को मुंतखब किया गया। खुदा ताला ने इन दोनों में शहवत का मादा रख दिया और जमीन पर इनको उतारा और हुक्म दिया कि इंसानों के मुकदमात का फैसला किया करो, और खुदा के साथ किसी को शरीक न करना, न शराब पीना और न जिना करना, और न किसी आदमी को नाहक कत्ल करना। चुनाचे वो दोनों दिन भर मुकदमात का फैसला करते और शाम को इसमें आजम पढ़कर आसमान पर चले जाते। इसी तरह एक जमाना गुजर गया। एक दिन उनके पास एक औरत का मुकदमा आया जो कि नहायत ही हसीन और जमील थी। ये दोनों उस पर फरेफ्ता हो गए और उसके माफिक फैसला कर दिया। फिर उससे अपनी ख्वाहिश जाहिर की
उसने कहा कि एक शर्त से मैं राजी हो सकती हूँ, या तो तुम शराब पियो, या मेरे शोहर को कत्ल करो, या इस बुत को सजदा करो जो तुम्हारे सामने है, या मुझको वो इसमें आजम बतला दो जिससे तुम आसमान पर जाते हो। अव्वल तो इन्होंने इनकार किया और फिर रहा ना गया तो इन्होंने शराब पीने को मंजूर किया और ये समझा कि ये सबसे सहल गुनाह है, इससे तौबा कर लेंगे। चुनाचे शराब पीकर उससे जिना किया और उसी मदहोशी की हालत में शोहर को भी कत्ल कर दिया और बुत को भी सजदा किया, और बेखबरी की हालत में उस औरत को इसमें आजम भी बतला दिया। वो औरत तो इसमें आजम पढ़कर आसमान पर चली गई, खुदा ताला ने उसे सितारे की सूरत में मसख कर दिया, चुनाचे जोहरा सितारा वही है। और ये दोनों फरिश्ते जब मस्ती से होश में आए तो बड़े परेशान हुए, शाम को आसमान पर जाने लगे तो इनको रोक दिया गया और इनसे कहा गया कि या तो दुनिया का अजाब इख्तियार करो या आखरत का। उन्होंने दुनिया के अजाब को आसान समझकर इख्तियार किया, चुनाचे वो दोनों बाबल के कुएं में औंधे मुंह लटके हुए हैं जहां उनको अजाब हो रहा है, और ये दोनों फरिश्ते सहर भी तालीम करते थे जिसकी तालीम का उनको हुक्म हुआ था, तो ये सहर उन्हीं से मनकूल चला आता है। अभी सारा घड़ा हुआ किस्सा है। अल्लाह ताला अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आखिरतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाए اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله، وصلى الله تعالى وسلم على النبي.